वेलकम बैक हो गया दोस्तों। आज की रेसिपी ने सुपर कमाल कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। इसको बनाना इतना आसान कर दिया ना कि आप दोस्त इसको ज़रूर बनाएंगे एक दफ़ा और बार बार बनाना शुरू कर देंगे। आज मैंने रेसिपी बनाई है फुल स्पाइसी फुल मज़ेदार शिमला मिर्ची चिकन मसाले वाली। अल्हम्दुलिल्लाह ये न्यू रेसिपी है। अल्हम्दुलिल्लाह इसको बनाना बहुत आसान है। जल्दी करें, मेरे तरीके से बना लें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो दोस्तों ज़रूर ट्राई करें। एक दफ़ा ट्राई करेंगे तो इसको बार बार बनाना शुरू कर देंगे। इसको फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ में और फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ ग्रुप में ज़रूर शेयर किया करें मेरी रेसिपी को, और मेरे साथ मेरे चैनल को एक दफ़ा सब्सक्राइब किया करें। बिल्कुल फ्री है और बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।